Hello everyone, welcome to the next video lecture of Microwave Engineering. Myself RuchiSingh, working as lecturer at Government Polytechnic उन्नाव। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम यूनिट 3 के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। टॉपिक है एंटीना एंड वेव प्रोपोगेशन। इस यूनिट में हम लोग कवर करेंगे टॉपिक्स फिजिकल कॉन्सेप्ट ऑफ रेडिएशन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, physical concept of terms used with antenna, types of antenna, antenna arrays and different modes of radio wave propagation। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1, रेडिएशन इज अ प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग ऑप्शन ए साउंड एनर्जी इंटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, बी इलेक्ट्रिकल एनर्जी इंटू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, सी इलेक्ट्रिकल एनर्जी इंटू साउंड एनर्जी एंड डी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इंटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, दैट इज इलेक्ट्रिकल एनर्जी इंटू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो ये रेडिएशन प्रोसेस होता है, रेडिएशन के थ्रू इलेक्ट्रिकल एनर्जी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में कन्वर्ट हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 2, द लेंथ ऑफ ट्रांसमिटिंग एंटीना इज केप्ट प्रोपोर्शनल टू डैश, ए करंट ऑफ द सिग्नल टू बी रेडिएटेड, वेलोसिटी ऑफ द सिग्नल टू बी रेडिएटेड, wavelength of the signal to be radiated, D amplitude of the signal to be radiated। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, wavelength of signal to be radiated। जो ट्रांसमिटिंग एंटीना की लेंथ होती है उसको हम लोग जो ये वेवलेंथ होती है उसके प्रोपोर्शनेट रखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, व्हाट इज द रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी फॉर शॉर्ट वेव बैंड। जो शॉर्ट वेव कम्युनिकेशन है उसकी फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होती है? 550 किलोहर्ट्ज से 1650 किलोहर्ट्ज, 3 मेगाहर्ट्ज से 30 मेगाहर्ट्ज, 30 मेगाहर्ट्ज से 100 मेगाहर्ट्ज एंड 200 मेगाहर्ट्ज से 300 मेगाहर्ट्ज। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, दैट इज 3 मेगाहर्ट्ज टू 30 मेगाहर्ट्ज। ये शॉर्ट वेव फ्रीक्वेंसी बैंड कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 4, रेडिएशन पैटर्न डैश डायमेंशनल क्वांटिटी, ऑप्शन ए 1D, बी 2D, सी 3D एंड डी नन ऑफ दिस। तो इसका सही उत्तर है सी 3D। जो रेडिएशन पैटर्न होते हैं ये 3 डायमेंशनल होते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, डैश इज ऑल्सो कॉल्ड एज 3 dB बैंडविथ, HPBW, FNBW, बोथ ए एंड बी, नन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, दैट इज HPBW, हाफ पावर बीमविथ। ये इसको 3 dB बैंडविथ भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सी, डायरेक्टिविटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डैश, HPBW, FNBW, बीम विथ बीम एरिया। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, बीम एरिया। डायरेक्टिविटी जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनेट होती है बीम एरिया के। क्वेश्चन नंबर 7, इफेक्टिव अपर्चर इज ऑलवेज डैश देन फिजिकल अपर्चर, ए हायर, बी लोअर, सी इक्वल, डी नन। सही आंसर है ऑप्शन बी, जो इफेक्टिव अपर्चर है ये हमेशा लोअर होता है देन फिजिकल अपर्चर। क्वेश्चन नंबर 8, the basic requirements of transmitting antennas are high efficiency, low side lobes, large signal to noise ratio and none of the mention। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, दैट इज हाई इफिशियंसी। ये बेसिक रिक्वायरमेंट है, जो ट्रांसमिटिंग एंटीनाज हैं इनकी इफिशियंसी बहुत हाई होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 9, द बीम विथ ऑफ द एंटीना पैटर्न मेजर्ड एट हाफ पावर पॉइंट्स इज कॉल्ड, ए फुल नल बीम विथ, बी हाफ पावर बीम विथ, सी बीम विथ, डी बैंड विथ। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, इसको कहते हैं हाफ पावर बीम विथ। क्वेश्चन नंबर 10, डैश ऑफ एन एंटीना इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ इंड्यूस्ड वोल्टेज टू द इंसिडेंट इलेक्ट्रिक फील्ड, ए गेन, बी डायरेक्टिविटी, सी लॉस एंड डी इफेक्टिव हाइट। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, इफेक्टिव हाइट। इफेक्टिव हाइट ऑफ एन एंटीना इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ इंड्यूस्ड वोल्टेज टू द इलेक्ट्रिक फील्ड। क्वेश्चन नंबर 11, द रेडिएशन रेजिस्टेंस ऑफ करंट एलिमेंट इज गिवन बाय। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रेडिएशन रेजिस्टेंस वाले, ये आप लोग सारे याद रखिएगा। ये करंट एलिमेंट का रेडिएशन रेजिस्टेंस होता है ऑप्शन बी। देखिए RR इक्वल टू 80 पाई स्क्वायर इंटू DL अपॉन लैम्डा का होल स्क्वायर, जहां पर DL वो करंट एलिमेंट की लेंथ होती है। क्वेश्चन नंबर 12, द रेडिएशन रेजिस्टेंस ऑफ शॉर्ट डायपोल एंटीना इज गिवन बाय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, RR इक्वल टू 20 पाई स्क्वायर DL अपॉन लैम्डा का होल स्क्वायर। ये शॉर्ट डायपोल एंटीना का रेडिएशन रेजिस्टेंस है। क्वेश्चन नंबर 13, द रेडिएशन रेजिस्टेंस ऑफ शॉर्ट मोनोपोल एंटीना इज गिवन बाय। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए,
आर इक्वल टू 10 पाई स्क्वायर अपॉन डी एल अपॉन लैम्डा का होल स्क्वायर। ये याद रखिएगा आप लोग, ये तीनों के रेडिएशन रेजिस्टेंस के फॉर्मूला हैं, तीनों में कंफ्यूज मत होइएगा, ये पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 14, इन एन एंड फायर एरे द रेडिएशन इज अलोंग, किस एक्सिस के अलोंग रेडिएशन होता है? एक्स एक्सिस, एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन, बोथ ए एंड बी और नन ऑफ अबव। तो सही ऑप्शन है एक्स डायरेक्शन। एंड फायर एरे में एक्स डायरेक्शन के अलोंग रेडिएशन होता है। क्वेश्चन नंबर 15, इन अ ब्रॉड साइड एरे द रेडिएशन इज अलोंग एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन, बोथ ए एंड बी और नन ऑफ अबव। सही उत्तर है ऑप्शन बी, वाई डायरेक्शन। हमारा जो है ब्रॉड साइड एरे में वाई डायरेक्शन के अलोंग रेडिएशन होता है। क्वेश्चन नंबर 16, यागी उडा एंटीना कंसिस्ट ऑफ फोल्डेड डायपोल, रिफ्लेक्टर, डायरेक्टर और ऑल ऑफ अबव। तो सही उत्तर है ऑल ऑफ अबव। यागी उडा एंटीना में फोल्डेड डायपोल एंटीना भी लगा होता है, रिफ्लेक्टर भी होता है, डायरेक्टर भी होता है। तो इस तरीके से इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, ऑल ऑफ अबव। क्वेश्चन नंबर 17, रिलेशन बिटवीन स्किप डिस्टेंस डी, वर्चुअल हाइट एच, यहाँ पे ये करेक्शन है, एच होगा, एंड मफ। तो ये एफ मफ जो है ये आपका क्या कहलाता है? ये देखिए इन तीनों में क्या रिलेशन है, ये एग्जाम में पूछा सकता है, तो फॉर्मूला याद रखिएगा, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। डी इक्वल टू, डी आपकी स्किप डिस्टेंस है 2 इंटू एच, एच एंटीना की वर्चुअल हाइट है, अंडर रूट एफ स्क्वायर मफ अपॉन एफ सी स्क्वायर -1। एफ मफ आपकी ये फ्रीक्वेंसी है, मैक्सिमम यूजेबल फ्रीक्वेंसी, और अपॉन एफ सी ये आपकी कट ऑफ फ्रीक्वेंसी है। तो ये आपका पहला रिलेशन है, इसको याद रखिएगा। सेकेंड है रिलेशन बिटवीन मफ एंड क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी। इसका आंसर देखिए ये डी है, एफ मफ इक्वल्स टू एफ सी सेक थीटा आई। तो ये रिलेशन भी याद रखिएगा, ये फॉर्मूले आप याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, एक्सप्रेशन फॉर द LOS दैट इज लाइन ऑफ साइट डिस्टेंस इन किलोमीटर। ये हमारा लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन के लिए फॉर्मूला होता है। ये देखिए क्या है, इसका 4 रिलेशन है, जो पहला वाला है ये आंसर हमारा सही है, इसको याद रखिएगा। लाइन ऑफ साइट डिस्टेंस किलोमीटर में होती है 4.12 मल्टीप्लाइड बाय अंडर रूट HT प्लस अंडर रूट HR। HT जो है वो ट्रांसमिटिंग एंटीना की हाइट है और HR आपकी रिसीविंग एंटीना की हाइट है। तो ये पहला वाला रिलेशन है, ये लाइन ऑफ साइट डिस्टेंस को शो करता है, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 20, एक्सप्रेशन फॉर रेडियो हॉरिजॉन इन किलोमीटर इज गिवन बाय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 3.56 मल्टीप्लाइड बाय अंडर रूट HT प्लस अंडर रूट HR। दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, लाइन ऑफ साइट में 4.12 होगा और रेडियो हॉरिजॉन में 3.56 होगा। HT और आपके ट्रांसमिटिंग एंटीना की हाइट है और HR आपके रिसीविंग एंटीना की हाइट है। क्वेश्चन नंबर 21, एट व्हाट हाइट द आइनोस्फेयर लाइज अबव द अर्थ सरफेस। आपका आइनोस्फेयर अर्थ की सरफेस के कितने डिस्टेंस अबव होता है? 70 to 400 किलोमीटर, 2 to 15 किलोमीटर, 20 to 70 किलोमीटर और अबव 400 किलोमीटर। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, 70 से 400 किलोमीटर तक हमारा आइनोस्फेयर कहलाता है अबव द अर्थ सरफेस। क्वेश्चन नंबर 22, विच ऑफ द फॉलोइंग लेयर डिसअपेयर्स ड्यूरिंग नाइट टाइम इन आइनोस्फेयर। नाइट टाइम में कौन सी लेयर डिसअपेयर हो जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। डी लेयर, ई लेयर, F1 लेयर और F2 लेयर। सही आंसर है ऑप्शन डी, डी लेयर रात में डिसअपेयर हो जाती है, रात में नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर 23, ड्यूरिंग नाइट आवर्स आइनोस्फेयर कंसिस्ट ऑफ हाउ मैनी लेयर्स। कितनी लेयर्स होती हैं रात में आइनोस्फेयर में? 2, 3, 4 एंड 5। इसका सही उत्तर है आपका ए, 2। रात में केवल 2 लेयर्स होती हैं आइनोस्फेयर में, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, 2 लेयर रात में। क्वेश्चन नंबर 24, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द टॉप रीजन ड्यूरिंग नाइट आवर्स इन आइनोस्फेयर। नाइट में कौन सी जो आपकी हायर वाली लेयर होती है, ये पूछा जा रहा है इसमें, ठीक है, टॉप लेयर। डी लेयर, ई लेयर, F2 लेयर और F1 लेयर। तो इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन डी, F लेयर। रात में आपकी F लेयर होती है, F1 F2 मर्ज हो जाती हैं, ठीक है, तो रात में F लेयर होती है, याद रखिएगा, टॉप लेयर होगी ये आपकी। क्वेश्चन नंबर 25, अप टू विच फ्रीक्वेंसी द ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन इज यूज्ड। कितनी फ्रीक्वेंसी तक ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन हम लोग यूज कर सकते हैं? 2 मेगाहर्ट्ज, 2 गीगाहर्ट्ज, 30 मेगाहर्ट्ज और 30 गीगाहर्ट्ज। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 2 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी तक हम लोग ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26,
In a ground wave propagation, which component of electric field is short circuited when it's not contact by earth? ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन में कौन सा इलेक्ट्रिक फील्ड का कंपोनेंट शॉर्ट सर्किट हो जाता है? ये है आपका ऑप्शन ए वर्टिकल, बी हॉरिजॉन्टल, सी बोथ हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, डी नाइदर हॉरिजॉन्टल नॉर वर्टिकल। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी हॉरिजॉन्टल। यानी ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन में हमारा जो इलेक्ट्रिक फील्ड का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है ये अर्थ के साथ शॉर्ट सर्किट हो जाता है। इसीलिए हम लोग लॉन्ग डिस्टेंस के लिए ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन नहीं यूज करते हैं, क्योंकि सिग्नल हमारा बहुत वीक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27, स्काई वेव प्रोपोगेशन reflects the frequencies A 2 MHz, B 2 MHz to 30 MHz, C 2 GHz to 30 GHz, D 30 GHz to 50 GHz। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, दैट इज 2 MHz to 30 MHz। ये स्काई वेव प्रोपोगेशन की रेंज है। 2 MHz से लेकर 30 MHz तक हम लोग स्काई वेव प्रोपोगेशन यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, एट व्हाट डिस्टेंस द स्काई वेव प्रोपोगेशन इज प्रेजेंट फ्रॉम द अर्थ सरफेस? अर्थ की सरफेस से कितनी डिस्टेंस तक हम लोग स्काई वेव प्रोपोगेशन यूज करते हैं या होता है? 50 to 400 किलोमीटर, बिलो 50 किलोमीटर, 600 to 750 किलोमीटर, 50 to 400 मीटर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 50 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर तक अर्थ की सरफेस से अबव स्काई वेव प्रोपोगेशन होता है। इतनी रेंज तक स्काई वेव प्रोपोगेशन पॉसिबल है। क्वेश्चन नंबर 29, कम्युनिकेशन थ्रू लाइन ऑफ साइट कैन बी इंक्रीज्ड बाय डिक्रीजिंग द हाइट ऑफ एंटीना। LOS मतलब लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन। ट्रू और फॉल्स? ये कहा जा रहा है कि अगर हम लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन में इसको अगर हम इंक्रीज करना चाहते हैं तो हम एंटीना की हाइट को डिक्रीज कर दें तो क्या ये बढ़ जाएगा? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि अगर हमें रेंज बढ़ानी है लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन की तो हमें एंटीना की हाइट बढ़ानी पड़ती है, ना कि कम करनी होती है। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, ये स्टेटमेंट फॉल्स है। क्वेश्चन नंबर 30, इन विच ऑफ द फॉलोइंग मोड्स ऑफ प्रोपोगेशन द आइनोस्फीयर एक्ट्स एट द रिफ्लेक्टिंग सरफेस फॉर द वेव्स? आइनोस्फीयर में रिफ्लेक्टिंग सरफेस की तरह आइनोस्फीयर वर्क करता है। तो ये किस प्रोपोगेशन में होता है, किस मोड में होता है? पहला है ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन, सेकेंड स्काई वेव प्रोपोगेशन, थर्ड स्पेस वेव प्रोपोगेशन एंड लास्ट LOS दैट इज लाइन ऑफ साइट प्रोपोगेशन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी। ये जो स्काई वेव प्रोपोगेशन है इसी को हम लोग आइनोस्फेरिक प्रोपोगेशन भी कहते हैं। तो इसमें हमारा आइनोस्फेयर रिफ्लेक्टिंग सरफेस की तरह वर्क करता है। तो ये थे हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस फ्रॉम यूनिट 3। इतने क्वेश्चंस आप लोग पढ़ लेंगे तो आपको इनमें से बहुत ढेर सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और फॉर्मूलाज हैं, इनको आप लोग याद रखिएगा। इसी के साथ ये तीसरी यूनिट के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस समाप्त होते हैं। थैंक यू।